अस्सलामुअलैकुम। आई एम इरफान फ्रॉम मक्का हार्डवेयर एंड पेंट स्टोर। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। दोस्तों, आज मैं आपके लिए बहुत ही मजेदार वीडियो लेकर आया हूँ, जिसमें मैं आपको बताऊंगा कि इस जो स्प्रे वाली जो बोतल है, इसके अंदर जो ये आवाज आती है, ये किस चीज की आवाज है। तो वीडियो को एंड तक लाजमी देखिएगा। और हाँ, अगर आप मेरे चैनल पे न्यू हैं तो प्लीज जल्दी से मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर लें और बेल आइकन पे भी क्लिक कर दें, ताकि मेरी हर आने वाली इंफॉर्मेटिव वीडियो आप तक पहुंचती रहे। तो चलें, बिना टाइम वेस्ट किए वीडियो को शुरू करते हैं और देखते हैं कि इस बोतल में ये जो आवाज है किस चीज की आती है। तो चलें, वीडियो को शुरू करते हैं। तो दोस्तों, ये आ गई हमारे पास स्प्रे पेंट की बोतल। अब हम इसको खोलेंगे और इसके अंदर देखेंगे कि जो आवाज़ आती है वो किस चीज़ की है। उस चीज़ को हम इसके अंदर से निकालेंगे। तो मैंने पेचकस की मदद से इसको खोलना शुरू कर दिया। इस बोतल को खोलना बहुत ही मुश्किल था, लेकिन मैंने पेचकस की मदद से इसको बहुत ज़ोर लगा कर खोला और मैंने हिम्मत ना हारी। मैंने कहा आज या बोतल नहीं या मैं नहीं, आज मैं बोतल खोल के ही साह लेना ते ਇਹਦੇ ਵਿੱਚ ਵੇਖਣਾ है कि ਇਹਦੇ ਵਿੱਚ है कि ये। तो दोस्तों, वीडियो को एंड तक लाजमी देखना और मैं भी देखूंगा कि इस बोतल में आखिर है कौन सी चीज़ जो बहुत ज़्यादा शोर मचाती है। तो वीडियो को एंड तक लाजमी देखिएगा। इतनी देर में मैं बोतल को खोलता हूँ। तो दोस्तों, आखिरकार हमारी मेहनत रंग ले आई और इसमें जो निकला है वो है बंटे। बंटे देख के मुझे तो अपना बचपन याद आ गया। हम गली में बंटे खेलते थे और हमारे अब्बू हमें मारते थे, मार मार के घर ले जाते थे। क्या कभी आप लोगों के साथ भी ऐसा हुआ है? अगर आपके साथ भी ऐसा हुआ है तो नीचे कमेंट सेक्शन में लाजमी बताइएगा। तो दोस्तों, इसमें ये जो चीज़ शोर मचाती थी वो है ये बंटे। तो दोस्तों, अगर आप लोग भी ये चीज़ सोच रहे हैं कि इस बोतल में इन बंटों का क्या काम है, तो ये बंटे इसके अंदर जो स्प्रे पेंट होता है उसको मिक्स करने के काम आते हैं। तो दोस्तों, कैसी लगी आपको मेरी ये वीडियो? अगर आपको मेरी ये वीडियो पसंद आई है तो नीचे कमेंट सेक्शन में लाजमी लिखिएगा और वीडियो को आगे शेयर करना मत भूलिएगा। शुक्रिया। अल्लाह हाफिज।